शॉर्टकट हो रहा है। हाँ भाई शॉर्टकट रास्ते में देखो भाई कितने सुंदर सुंदर फूल है। ये रास्ता भाई ट्रैकिंग का शॉर्टकट रास्ता केदारनाथ धाम जाने का, फूलों की वादियों के बीच से शॉर्टकट खत्म होते हुए। सॉरी केदारनाथ में हरियाणा दुनिया बर्फ देख कर पागल हो रही है। ये देख लो भाई नज़ारा, जय बाबा की। देख रहे हो भाई, ये देखो ये देख लो इनने खा लिए सारे रा इनने निगा दिया भाई को। हाँ भाई डेरे ये देख लो भाई बर्फ देख लो भाई बर्फ। हाँ भाई अरुणे अरुणे अरे रख जा, ये देख लो भाई लोगों ने बर्फ नहीं देखी। आ गया ये एक बार मन ले देनु का कुछ नहीं डालना नु कर दे। देख लिया भाई दुनिया क्यों करवावड़ी हो रही है, दिखा दिए ना। देख लो भाई चल जय हो, देख रहे हो भाई चल एक बार फिर देख लो भाई, करते दिन को देखा ही नहीं बर्फ। ये देखो भाई ये दुनिया बावड़ी हो रही है, सारी दुनिया में बर्फ देख कर बावड़ी हो रही है भाई।
देखो भाई, हम चल रहे हैं। देखो भाई, ये नज़ारा देखो भाई। ये होगा सारी दुनिया दिखाई नहीं, क्यों करवावड़ी हो रही है बर्फ देख के। इधर देखिए नहीं। ये देखो भाई, ये बेचारे दुखी हो रहे हैं। हर हर महादेव।